आपने पहले वाले वीडियोस में देखा था कि हमने रेन वाटर सेव किया था। हम उस रेन वाटर का अभी यूज़ कर रहे हैं, तो हम उस पानी को ले लेते हैं और डालने लग जाते हैं हर पौधों में, क्योंकि पौधों में इसका रिजल्ट बहुत बढ़िया दिखता है। क्योंकि रेन वाटर पौधों के लिए बहुत बेस्ट होता है, क्योंकि रेन वाटर में बहुत पोषक तत्वों की मात्रा होती है। इसलिए आप भी रेन वाटर सेव कीजिए और आपके पौधों को पानी दीजिए रेन वाटर वाला, इससे आपके पौधे बेस्ट ग्रो करेंगे।